all of my dear students, music learners, listeners and lovers, myself Rachna Mehra from Toronto. Welcome all of you on my channel Rachna Mehra. In today's lesson, I'm going to teach you about Dadra Taal. I'm receiving so many requests from my lovely students. Lalita Bagre is requesting a lot to, ma'am, please upload some Dadra lessons. So Lalita, here is the lesson from home. Subscribe to this channel and press the bell button. Starting from the basic beat of Dadra Taal, 6-beat cycle, basic, which is the base of all the new variations, Dadra Taal. Okay, as we all know that Dadra Taal is comprised of 6 beats and it has 2 divisions, Dha, Di, Na, Dha, Di, Na. 6 beats, 3-3, 2 divisions, 2 vibhag, 1 bhari, 1 khali, exactly like Kehrwa, 4-4, Kehrwa, and Dadra is 3-3. And this is a very good, perfect taal for ghazal singing also, all different kinds of. So here's a lesson. तो दादा ताल का ये बेसिक ठेका देखिए, जहाँ से दादा ताल की उत्पत्ति हुई है. ये पहला लेसन होता है दादा ताल का जो मैं आपको सिखाने जा रही हूँ. इसके 6 मात्राएं होती हैं, 2 विभाग होते हैं, 3-3. तो ये रहा लेसन आपके लिए. सबसे पहले हम इसकी पढ़ंत कैसे करेंगे वो देखते हैं. द बीट दादा ताल, धा धी ना, 3 बीट्स, धा तू ना, नेक्स्ट 3 बीट्स, धा धी ना, धा तू ना. अभी हम लोगों ने उंगलियों में गिना, अब हम इसको हाथों की तालियों पर देखते हैं इन्हीं बोलों को. एंड हाउ विल यू डिनोट द हैंड्स ताली, चाहे आप बोले धा धी ना, धा ती ना और धा तू ना, धा धी ना, धा तू ना, एक ही बात है. चाहे ऐसे बोलें आप, चाहे वैसे बोलें, दोनों ही तरीके ठीक है. ताली, धा धी ना, धा तू ना. और सम पीपल से धा धी ना, धा ती ना, बोथ आर राइट because the language varies according to the different part of the country in India, so that's okay. But the main theme and main the sound and the main mood of the sound is the same everywhere. All right, kyunki ye gharanon mein ye jo tuna ya teena hai na, to gharane ke hisab se ye thoda sa parivartan aa jata hai, lekin ye sound wahi hai, बोल वही है, दोनों ही तरीके ठीक है ना. पहली मात्रा पर सम और चौथी मात्रा पर इसकी खाली होती है और यहाँ से ही इसकी दादा ताल की शुरुआत होती है और यहाँ से ही धीरे धीरे और इसके जो प्रकार हैं, इसके वेरिएशंस हैं, वो बनते हैं. तो इसका वजन है 3-3, पहली पर सम और चौथी पर खाली. देखिए, alright, so here I'm going to teach you on tabla. चलिए अब इन्हीं बोलों को तबले पर सीखते हैं. धा, as you know everybody, धा and then धी, धी and धिन is the same thing. So धा आप लोगों को पता ही है, धी और धिन एक ही चीज होती है, एक ही बात है, चाहे आप धिन बोले चाहे धी बोले, एक ही बात है. जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि भारत के भिन्न भिन्न भागों में भाषा को थोड़ा भिन्न भिन्न तरीके से बोला जाता है लेकिन उसका अर्थ एक ही होता है. तो ये वही चीज है. धा धी ना एंड देन धा तू ना और यू कैन से ती ना. I'm starting from the basic because there are lots of students, those are joining my channel now, so everybody has to know the basic, so I have to start from the basic and very fast I'm going to move to the next lessons for the advanced students also. All right, dahine haath mein tabla side mein dha dhi na,
पहली मात्रा, दूसरी मात्रा, तीसरी मात्रा, और धा तू ना एक ही चीज है. एक दो तीन बिल्कुल वैसे ही बजेगा जैसे कि चार पांच छह बजेगा. धा धीना धा तू ना, सेम चीज. अब डिफरेंस केवल इसमें आता है, धा धी ना धा तू, तू में नहीं लगा, तू ना, बस इतने ही फर्क है. सो वन टू थ्री सेम, एंड यहां डग्गे में हम लोग के बाएं हाथ में डिफरेंस है, धा धी ना धा तू में फ्लैट हैंड लगाएंगे, तू ना, बस okay? धा किनारी और किरानी बन चाटी, धी ना एंड धा तू ना. सो तबला साइड धा धी ना धा तू ना इज द सेम इन बोथ विभाग, वन टू थ्री सेम साउंड, बट हियर इज अ लिटिल डिफरेंट, धा धी ना देन धा तू ना, लाइक दैट. ओके अगेन, धा धी ना धा तू. And in the beginning of the lesson, I was just playing that very traditional style of ghazal singing. And you see, Begum Astarji Sahiba is singing that. And that's a very, very traditional style of this tali. Jo video maine banaya hai, jo advanced wala, usme aap dekhiye kaise traditional style mein maine bajaya hai usko. Jo humari Begum Astar Sahiba ga rahi hai. उनकी जो ओरिजिनल गजल है उसमें इस तरह से बजाया जाता है. तो मैंने उनको वैसा तो मैं कॉपी नहीं कर सकती, वो तो बहुत बड़े संगीत के संगीतज्ञ लोग हैं. मैं थोड़ा सा उसका कोशिश की है कि आप लोगों को लेसन कराने के लिए मैंने थोड़ा सा गाया है उसको. तो कहने का मकसद यही है कि वो एक ट्रेडिशनल तरह से बजाने का तरीका है जो मैंने बजाने की कोशिश की है आपके लिए, और आपसे यही उम्मीद करते हैं कि आप भी इसी तरह ट्रेडिशनल तरीके से इसको बाद में बजाएं. और वो मैं आपको लेसन अभी कराती हूँ, बेसिक कराने के बाद मैं फिर उस पर आती हूँ आपके पास. धा धी ना धा तू ना, की प्रैक्टिसिंग विद मी. आप भी इसके साथ मेरे साथ प्रैक्टिस करिए, जो मैं सिखा रही हूँ मेरे साथ प्रैक्टिस करिए. अब देखिए जिस तरह से मैं साउंड बना रही हूँ धा की धी की कितनी क्लैरिटी के साथ, तो आप भी वैसे ही कोशिश करें कि एक एक आवाज को बहुत क्लियर ढंग से निकालने की कोशिश करें, ताकि उसका जो प्रोनाउंसिएशन है ना ती वैसे ही आपको सुनाई दे. तो ना, ना का प्रोनाउंसिएशन ये है, तू का ये है, तू की साउंड आपको सुनाई देनी चाहिए, इसका ख्याल रखिए. धा धी ना धा तू, दिस इज द साउंड ना. धा धी ना धा ती ना ना. Now, how to make the sound variation in your dagga side? So when the speed is little slow and you want to get little filler inside, then we use either this extra stroke or we do this. So, dagdina, just to fill the gap and maintain the proper rhythm. Le ko samhalne ke liye, just to balance the rhythm, we give this extra stroke in the middle of the beat. So it becomes divided into two part, becomes easy to grab it. लय को संभालने के लिए किस तरह से हम एक्स्ट्रा स्ट्रोक यहाँ लगाते हैं और यहाँ पर भी लगाते हैं. जब बहुत ज्यादा स्लो स्पीड होती है तो उसको संभालना मुश्किल होता है, तो उसके लिए हम लोग कलाकार एक्स्ट्रा स्ट्रोक्स लगाते हैं ताकि रिदम को बैलेंस कर सकें, इसलिए हम एक्स्ट्रा स्ट्रोक लगाते हैं.
घटना में नाति कर दिया हमने, लगति ना, ये एक्स्ट्रा स्ट्रोक आ गया. सो धग तू ना धग, राइट, यू सी दैट, सो दैट इज द स्ट्रोक वेरिएशन. धग धीना धग तू ना, हियर इज माय तबला इज गिविंग ring sound, that's okay, doesn't matter to me. When I was a small, I had only one pair of tabla and that's it, and I never knew that there are so many good kinds of tablas. Since I came to Canada, then I see all the high level of the sounds and money involved and everything. That's fine. My Guruji used to say, Umashan Verma ji, don't worry to get tabla, practice in a rough tabla and try to get the sound. Heavy hands, heavy work, heavy muscles. And when you go for competitions and performances, then you use your good tabla. But when you practice, it should be very rough and not fine tabla. Riyaz must be done in a very rough tabla. Okay, no matter in which condition it is, just tune it properly and go for practice. All right, so dhag. So here's an extra stroke. Dhag. Dina. Nati. See? Dhag, dhi, na. So when you practice the basic like dha, dhi, na, dha, tu, na. When you've done this good practice, then you try the extra stroke. Don't never try in the beginning. Always go step by step. So it becomes very strong base. Don't try to jump in any lesson. It won't give you any good results, okay? Dha. First step. Second step. Dina. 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 Right? And ti, when you make the sound, make sure you get the sound, ring sound. That's the beauty of the sound, beauty of the sound. And you must spend a little more time for doing these sounds alone. And everything comes from wrist, elbow and shoulder involved. The whole body energy coming from the back of your body, which is your backbone. Keep focusing on your muscles from where the sound is coming, and gradually you will be able to involve your whole body in order to get the sound of each part of tabla. तो जब आप अपना basic ठेका complete कर लें, अच्छी तरह से तैयार कर लें, फिर आप ऐसे बजाएं. धग धी ना नाती, धग धी नाती. ती मान ले, हम तो हम लोगों ने ऐसा सीखा नहीं कि एक्स्ट्रा ती बोलना है, बट ये पता था देख देख कर हम लोगों ने गुरुजी से सीखा, तो पता है लगा देते हैं इसको, गा लगा दिया इधर इधर से, कोई फिंगर आ गई एक्स्ट्रा, पता ही नहीं लगता कब क्या हो जाता है. चलिए करते हैं प्रैक्टिस. इसके अलावा धाग धी नाती धग तिनक तेरे किट, एक एक्स्ट्रा और वेरिएशन जो मैंने बजाई है वो देखिए कैसे. धग धी नाती धग तिनक तेरे किट. धग धी नाती धग तिनक तिनक, साथ साथ बजाएंगे टुगेदर, तिनक तेरे. और जैसे ही बजाना है
ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये अलग अलग घरानों में अलग तरीके से है ना, फरखाबाद अजरणा ऐसे बजता है, बनारस ऐसे है, जैसे मर्जी बजाइए, दिस इज इधर दिस और डिपेंड्स goes in Farrukhabad and Ajrana and Banaras goes here. चलिए करते हैं प्रैक्टिस. Jag din nati, jag din nati tere tik, jag din nati, jag din nati tere tik, jag din nati tere tik. हमेशा बेसिक जो लेसन आपको देते हैं हम, उसको खूब अच्छी तरह रियाज करें, जिससे कि हाथ में आपकी मजबूती आए और जो मेन लेसन है वो खड़ा खड़ा बजाने से हाथों में बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो जाता है. तो उसके बाद जब उसको आप फास्ट स्ट्रीट में थोड़ा चेंजेस करके भी जब बजाते हैं तो उसमें एक बहुत फाइन फिनिश आती है, अगर आप बेसिक लेसन को अच्छे ढंग से प्रैक्टिस करते हैं. तो ये ख्याल रखिए कि हमेशा बेसिक लेसन को खूब रियाज करके हैंड्स में सेट कर लें, उसके बाद फिर जो एक्स्ट्रा स्ट्रोक्स हैं उसके बाद करें. अगर आप शॉर्टकट लेंगे तो हाथों में वो खूबसूरती और वो जो वजन बनता है और लय को संभालने का एक जरिया बनता है वो नहीं बन पाएगा आपका. ये ख्याल रखिएगा हमेशा कोई भी लेसन करें. जैसा मैंने पहले भी बताया कि म्यूजिक में कोई शॉर्टकट नहीं है, देयर इज नो शॉर्टकट इन म्यूजिक. जो स्टेप्स बताए गए हैं, पहली सीढ़ी, दूसरी सीढ़ी, तीसरी सीढ़ी, बस उसको चलते जाएं, उसके साथ ही करें, जंप ना करें, डोंट जंप. एक सीढ़ी से सीधे चौथी सीढ़ी में आप जंप करें ऐसा नहीं हो पाएगा, ऐसा कोशिश मत करिएगा, इसको दिमाग से आप निकाल दें प्लीज. अपनी जो कलाई है, आपका जो कोहनी है और जो शोल्डर है, इसका प्रॉपर यूज आपके मूवमेंट में आना चाहिए. जो जिस तरह से आप आवाज को बनाते हैं, इसमें कलाई का लोच और एल्बो का लोच, साथ में शोल्डर का कनेक्शन, बैकबोन से किस तरह से एनर्जी आपके पूरे शरीर के हिस्से की एनर्जी आपके हाथों में आएगी, तो ये चीजें थोड़ा थोड़ा ध्यान रखें इस चीज का, और कैसे सारी शक्ति को अपने हाथों में लेके आना है ये दिमाग में रखकर आप कोशिश करते रहे थोड़ा थोड़ा, तो आपको समझ में आने लगेगा कि सारे शरीर की जो पावर है वो हाथों में कैसे यूज की जाएगी. अगर आप इस पर थोड़ा सा ध्यान देंगे तो धीरे धीरे आपकी कनेक्टिविटी, आपका एक जो सामंजस्य है वो बनने लगेगा धीरे धीरे. आपके शरीर की बहुत अधिक शक्ति, सबसे ज्यादा शक्ति आपके जो रीढ़ की हड्डी है उसी में ही समाहित रहती है. तो उसके ऊपर विशेष ध्यान देकर कि बैठने की पोजीशन कैसी होनी चाहिए, वहां से एनर्जी को कैसे खींच के लाना है हमने हाथों में, इसका ख्याल कीजिएगा. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको समझा रही हूँ आज, जिसे मैंने आजमाया है, मैंने खुद अप्लाई भी किया है जीवन में इसको. तो जो लेसन्स मैं आपको करा रही हूँ, तो पहले आप उसको स्लो स्पीड में करें, फिर मीडियम स्पीड में करें, फिर फास्ट में करें, धीरे धीरे करके, ताकि सभी लयों में आपकी ग्रिप मजबूत बने, इस तरह से करिएगा. ठीक है, तो देखिए ये लेसन जो मैंने आपको बताया, डग दीनाती डग दिनते डग दीनाती डग दिनते. तो ये लेसन मैंने बजाया इसमें, अब जो स्टार्टिंग में मैंने एक छोटा सा मुखड़ा लगाया है, In the starting of the ghazal, I played a mukhra. Dhag dikit ghin dhag dhag dhin ghin. देखिए, dhag dikit ghin dhag dhag dhin ghin dhag dhag dhin ghin. ये छोटा सा मुखड़ा हमने स्टार्टिंग में लगाया. Dhag dikit ghin dhag dhag dhin ghin dhag dhag dhin ghin. हैंडस्टाली देखेंगे. हैंडस्टाली. Dhag dikit ghin dhag dhag धिन गिन धाग धाग धिन गिन धाग धिकिट घिन धाग धाग धिन गिन धाग धाग धिन गिन. अब निकास देखिए, धाग धिकिट, धिकिट कैसे बजाएंगे, धी
लेकिन जब आप पांच बजाते हैं तो धाग धाग इसकी बजाय आप ऐसे भी बजा सकते हैं, धा धा धेने के लिए. सो इंस्टेड ऑफ धाग धाग धीना गिना यू कैन प्ले ऑल्सो फिर से देखिए निकास धाग धी केट धीन धाग धाग धीन धीन धाग धाग धीन धीन निकास. अब थोड़ा सा देखिए कैसा साउंड करेगा. वॉच हियर हाउ इट्स गोइंग टू साउंड लाइक. स्लाइड करेंगे धीना धीना ऐसे बजाएंगे धीना धीना और फास्ट बजाएंगे तो ऐसे भी बजा सकते हैं धाग धाग धीना धीना. कई तरीके होते हैं इसको बजाने के. धाग धाग धीना धीना ऐसे भी बजा सकते हैं आप. ये लेसन एडवांस स्टूडेंट्स के लिए है. यू कैन प्ले बोथ वेज. सो दिस लेसन इज फॉर एडवांस स्टूडेंट्स. और अगर धा धा बजाना है देन यू हैव टू डू स्लाइड धीना स्लाइड धीन के. तो ये स्टार्टिंग का जो मैंने मुखड़ा लगाया गजल वो मैंने आपको सिखाया. आई टॉट यू द स्टार्टिंग मुखड़ा ऑफ द गजल. नाउ आई एम कमिंग टू द नेक्स्ट अनदर वेरिएशन जो मैंने लगाया धाग धिन धिन नाग धाग तिन्नक तिरिकिट. धाग धिन धिन नाग धाग तिन्नक तिरिकिट. कैसे देखिए धाग नाग धाग तिन्नक तिरिकिट. ये तो आपको पता ही है. यू नो दिस ऑलरेडी. ठीक है धाग तिन्नक धाग तिन्नक तिरिकिट धाग. इसके अलावा बीच में मैंने एक लकी लकी बजाई है और तिहाई लगाए. देखिए धाधी नाड़ा धाधी नाड़ा धाती नाड़ा. धी नाड़ा धाधी नाड़ा धाती नाड़ा. ये खास बोल है बनारस का नाड़ा लगी का है ना. एक नई चीज इट्स अ वेरी स्पेशल बोल ऑफ लगी फ्रॉम बनारस घराना नाड़ा. धाधी नाड़ा धाधी नाड़ा धाती नाड़ा. सेवेंथ एट्थ बीट इज धाती नाड़ा धाती नाड़ा. निकास देखिए निकास देखिएगा सी निकास ना धाधी नाड़ा धाधी नाड़ा धाती नाड़ा. दग्गे में आपके बाएं हाथ में धाधी नाड़ा स्टार्टिंग फ्रॉम इंडेक्स फिंगर. धाधी नाड़ा धाधी नाड़ा धाती नाड़ा. अब इसको देखिए धाधी नाड़ा धाधी नाड़ा धाती नाड़ा. तो आपको जो दाहिना हाथ है तबला साइड धाधी नाड़ा सेम स्ट्रोक थ्री टाइम्स बजेगा आपका. धाधी नाड़ा धाधी नाड़ा धाती नाड़ा. अब इसका कोऑर्डिनेशन आएगा स्लो करके.
Now I'm going to show you coordination of both hands. Dono haath kaise mix honge? Dekhiye. First I showed you both of the hands separately. Up together. Ek saath dekhiye. Again, ye rukta nahi hai. It doesn't stop. It goes exactly in this format. Whatever letter is falling. कोई भी लेटर आ रहा है, कोई भी बोल आ रहा है, कोई भी वर्ण आ रहा है, उसी पर चलता रहेगा ये. फिर से देखिए, एक बार फिर से, one more time. Same thing again. And इसमें स्लाइड आएगी. ना बैकवर्ड. ना स्लाइड आ गई. ना बैकवर्ड. ती. ना. बस. अब आप आराम से इसको देखें और प्रैक्टिस करें. Watch it carefully, slowly and practice. I'll show you a couple of more times. अब मैं आपको तिहाई सिखाती हूँ. I'm going to teach you तिहाई after this. लगी धा धा धीना, धा धा धीना. Very simple. धा धा धीना को तीन बार बजा दिया. धा धा धीना, धा धा धीना, धा धा धीना. That's it. यही मैंने exactly बजाया है जो गजल में मैंने आपको डेमो में दिखाया है. मैंने एग्जैक्टली यही बजाया है. तो अब आप इसकी प्रैक्टिस करें और उसके साथ बजाने की कोशिश करें. आई हैव टॉट यू एग्जैक्टली व्हाट आई प्लेड इन द गजल डेमो. सो यू नीड टू प्रैक्टिस इन ऑल थ्री स्पीड्स फर्स्ट. अंडरस्टैंड इट वेरी वेल. एडवांस हैं अगर आप. इफ यू आर एडवांस यू कैन प्ले इजिली, है ना. अंडरस्टैंड यू अंडरस्टैंड फास्टर. अगर आप बिगिनर हैं टेक योर टाइम. इफ यू आर अ बिगिनर आराम आराम से करें, धीरे धीरे करें, सारे स्टेप्स में करें, फिर धीरे धीरे आपको समझ में आने लगेगा. ठीक है. आई थिंक इसके अलावा भी थोड़ा बहुत कुछ और भी बजाया है मैंने, तो पता नहीं लगता मुझे जब प्रैक्टिस करती हूँ ना. आप लोगों के लिए करनी पड़ती है ना, तो क्या क्या बीच में हो जाता है कुछ पता नहीं लगता, तो उसके लिए मुझे क्षमा कीजिएगा आप लोग. ठीक है. चलिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि तीनों लेवल्स में आप प्रैक्टिस करें और कोशिश करें तरह तरह की कंपोजिशंस को बजाएं, जिससे आपके हाथों में तरह तरह की साउंड्स डेवलप हों. जो कायदे होते हैं, पेशकारे होते हैं, उनसे एक बहुत लोच हाथों में पैदा होता है और वो बहुत ज़रूरी भी होता है एक अच्छे तबला वादक के लिए, है ना. और कायदा ये क्या होते हैं, ये कायदे एक तरह के फॉर्मूलाज होते हैं जिनको आप अच्छी तरह से प्रैक्टिस करके अपने हाथों में बिठाते हैं, तो एक नए तरीके की जो मूवमेंट है हाथ में, एक निकास पैदा होता है, एक लोच पैदा होता है. बहुत सारी क्वालिटीज आपके हाथ में डेवलप होती हैं जब आप कायदे, पेशकारे, रेले, टुकड़े, गते, ये सब चीज़ों का आप प्रयास करते हैं. तो ज़रूर आप जो मैं लेसन्स डाल रही हूँ, आप लोगों से मेरा अनुरोध है कि बेशक आप संगत सीखना चाहते हैं, ज़रूर सीखें, लेकिन इन चीज़ों को भी ज़रूर सीखें जिससे कि आपको सही तरीके से संगीत का ज्ञान हो सके और आपके हाथों में बहुत सुंदर सुंदर तरीके से निकास पैदा हो. अगर इन चीज़ों का आप प्रयास करेंगे तो आपके हाथ में एक मुलायमियत आएगी और एक तरह से बहुत ही मुलायमियत के साथ एक मखमली एहसास आएगा. मुलायमियत के साथ एक मखमली एहसास आएगा आपके हाथों में वजन के साथ, वो बहुत खूबसूरत लगता है. ठीक है. तो मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को मेरा ये लेसन पसंद आया है. आप अपने व्यूज जरूर देते रहा करें कि आपको कैसा महसूस हुआ. इससे मेरी हौसला अफजाई होती है तो और कुछ और आगे करने का जी करता है, एक उमंग होती है. इसके अलावा भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई प्रश्न है, तो आप जरूर पूछें.
कोई तकलीफ होती है आपको, कोई हाथ अटकता है किसी चीज में, कुछ भी, तो पूछा करें। आप अपने प्रश्न डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख सकते हैं। तो जो मैंने एंड में छोटा सा पीस लगाया है दादरा का, तो उसको देखिएगा। आई एम गोइंग टू शो यू द लास्ट पीस विच आई एंडेड इन द गजल, विच इज धाती तीधी नाती, खाली ताती तीधी नाधी, अगेन धाती तीधी नाती, ताती तीधी नाधी। नाउ सी निकास, निकास देखिए, धाती ती, जो दूसरी मात्रा में जो ती लगती है वो चिप्पी है, दैट इज स्टिकी साउंड, धाती एंड देन ती एंड देन धी, धी जो आ रही है उसमें स्लाइड घसीटा की आएगी, ती ना ती, बीट नंबर थ्री ना। फिर से देखिए अगेन, धाती बीट वन बीट टू, ती धी ती चिप्पी और स्लाइड, बीट नंबर थ्री तीसरी बीट ना ती, चौथी मात्रा फोर्थ ता ती, फाइव ती धी, इधर इसमें स्लाइड और इसमें, पांचवी मात्रा छठी मात्रा ना धी, धी जो लास्ट है वो ऐसे लगे। सी अगेन, धा ती ती धी ना ती, ता ती ती चिप्पी, ऐसे ती, थ्री फिंगर्स हियर एंड जस्ट थ्रू द रिस्ट फोर्स हियर, ती धी, धी इज स्लाइड, स्लाइड आएगी धी पर, ना धी, धी में ऐसे लगा देंगे। चिप्पी मैंने आपको पहले बताई हुई है, चिप्पी ऐसे लगती है, गूंजती हुई आवाज नहीं है, नॉट बाउंसिंग, फिंगर्स को ऐसे कर दिया और इसको दबा के किनारी चाटी और लॉ के बीच में ऐसे इसकी साउंड। तो देखिए, धा ती ती धी ना ती, ता ती ती धी ना, तो ये पैटर्न चलेगा इसमें, धा ती ता ती, इसको भी लगा देंगे धी में, डके को, डके साइड में फिंगर वेरीज, आप अपने हिसाब से कंफर्टेबल जो आपको लगे, प्रॉपर रोटेशन में आ जाए, आपको मुश्किल ना हो स्पीड बनाने में, यू कैन सेलेक्ट अकॉर्डिंग टू योर कन्वीनियंस दैट मेक्स अ फ्लो ऑफ द बीट। ओके, तो इसका प्रयास करिएगा, प्रैक्टिस दिस, धा धी ना, धा ती ना, या फिर धा धी ना, धा तू ना, इसको आप गजल के साथ बेसिक तरीके से कैसे बजाएंगे वो मैं आपको सॉन्ग के साथ प्रैक्टिस कराती हूँ, केवल बेसिक बीट। आई एम गोइंग टू शो यू द बेसिक बीट प्रैक्टिस विद दिस गजल, एंड व्हेन यू अंडरस्टैंड, व्हेन यू आर गुड विद दिस, देन यू कैन मूव टू द नेक्स्ट अदर लेसन्स। जब आपको ये लेसन अच्छी तरह से समझ में आ जाए तो आप धीरे धीरे करके इसमें से एक एक लेसन निकाल कर और उनकी प्रैक्टिस करेंगे, तो आपका इंटरमीडिएट और एडवांस में एंट्री होनी शुरू हो जाएगी। इस तरह से आप प्रैक्टिस करिए, फर्स्ट यू प्रैक्टिस बेसिक बीट, तो दिस वीडियो इज फॉर बेसिक बीट प्रैक्टिस ओनली, देन यू कैन मूव टू द सेकंड गजल प्रैक्टिस, सेकंड वीडियो गजल प्रैक्टिस फॉर नेक्स्ट
इंटरमीडिएट एडवांस लर्निंग, ठीक है? तो अभी केवल सिंपल तरीके से हम बेसिक ठेका बजाएंगे इसमें, इस वीडियो में केवल बेसिक ठेका। चलिए प्रैक्टिस करते हैं हम लोग, लेट्स प्रैक्टिस बेसिक ठेका ओनली। तो इसमें ए मोहब्बत, जब बत आता है तब हम उसको ठेके को शुरू करेंगे। व्हेन बत इज कमिंग ए मोहब्बत, बत इज द सम, फ्रॉम सम वी विल स्टार्ट धा हियर। Thank you.
अभी आपने देखा बेसिक ठेके को किस तरह से मैंने बजाया। एंड में आप जब फिनिश करें तो अपना हाथ यहाँ ना लगा के नौ में लगाएं, तो बहुत खूबसूरत लगता है। लाइक धा धी ना धा तू ना। इफ यू फिनिश लाइक दिस कीपिंग योर हैंड इन योर लॉ, इट मेक्स वेरी नाइस साउंड एंड यू एंजॉय दैट। नाउ आई एम गोइंग टू डू द सेम गजल इन एडवांस स्टूडेंट्स लेवल। अब इसी गजल को मैं एडवांस स्टूडेंट्स के लिए बजाऊंगी, जिसमें नई नई और चीजें ऐड करके जो मैंने आपको सारे लेसन्स कराए हैं उनको हम यूज करेंगे इसमें। चलिए देखिए। Oh,
from the slow speed to medium speed to fast speed, slowly you learn automatically different stroke. It happens in your hand automatically because when you're practicing the lesson in medium speed and the fast speed and more faster speed, these things happen automatically in your hand when you learn peshkara, guts, different kind of uthan, tukra, and kaidas are the formulas that makes your hand movable, flexible for different kinds of the stroke, which is the kaida. So kaida is very important. So keep practicing those things, which is very important for the flexibility and the soft and silky movement of your hands. Okay, all right. I hope you enjoy your lesson. And if you have any question, please feel free to ask me any technique, any struggles. Feel free to ask me. And in the description box, I'll help you. Good for today. Have a nice day. Enjoy your lesson. Stay safe. God bless you all. Jai Shri Ram. To learn singing and tabla, free of cost, from Rachna Mehra, please click the subscribe button below. Also, make sure to click the bell button and turn on your YouTube notifications to watch videos as soon as they're posted.